ये देखो, ये एसी में प्रेशर पूरा, गैस पूरा इसके अंदर से निकल गया है, जिसकी वजह से ठंडा नहीं कर, इसको हम चेक कर रहे थे। तो ये लीक है, तो इसका हम लीक चेक करेंगे, उसके बाद इसमें गैस डाल देंगे। ठीक है। तो इसका जो चार्जिंग पिन है ना, जहाँ से गैस चार्ज होती है, वही पिन में लीक था। तो उसको हम सही करके फिर से चेक कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे चेक कर लिया, अभी लीक नहीं है। अब इसमें गैस चार्ज करेंगे और फिर यह काम खलास हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर और कमेंट कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। आज के लिए इतना ही।